अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान राजा कामरान और इस वक्त हम मौजूद हैं मैरियट होटल में। और यहाँ पर जो है वो एक इवेंट जो है वो ऑर्गेनाइज़ किया गया है, एक नया आगाज़, अपना वतन अपना रोज़गार। और स्पेशली इसके जो स्पॉन्सर्ड हैं, जिन्होंने स्पॉन्सर्ड किया है वो गिज़ है और जर्मन जो कॉर्पोरेशन है उनकी तरफ से जो है। और ये इवेंट जो है वो आज का ऑर्गेनाइज़ किया गया है। और इस इवेंट का जो मेन थीम है वो मैं बताता चलूँ। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ फाउंडेशन जो है वो पाकिस्तानी जर्मन फैसिलिटेशन एंड री इंटीग्रेशन सेंटर PGFRC, ये आज के इस इवेंट के हवाले से मैं आपको डिटेल्स जो है वो शेयर कर रहा हूँ। और ये जो अभी हम थोड़ी देर में आपको दिखाएंगे, यहाँ पे ये जो आप स्टॉल देख रहे हैं, एक्चुअली यहाँ पे जो है वो कोविड के दौरान जो लोग बैरून मुल्क थे, जर्मनी में थे, वो जब यहाँ पे उन्होंने वतन वापसी का रुख किया तो उनके लिए जो है आज का ये इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया गया है। और स्पेशली किट्स हैं, ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर जो है वो बाइक्स दिए जाएंगे। और जैसे कि अभी मैं आपको ये थोड़ा सा प्रीव्यू भी दिखाऊंगा तो उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि एक्चुअली हम किस इवेंट पर मौजूद हैं। सो हमारे साथ रही थे एक नया आगाज़, अपना वतन अपना रोज़गार। सो स्टे ट्यून्ड विद अस। हौसला अफजा एक्टिविटी थी। बहुत अच्छी बात है कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ वापस आए हैं और उनको एक नया आगाज़ करने का मौका मिल रहा है। तो ओवरऑल मेरे ख्याल में एक बहुत पॉजिटिव जेस्चर है, बहुत अच्छा उनके फ्यूचर पे असर पड़ेगा और उनके लिए काफ़ी नए करियर अपॉर्चुनिटीज़ खुलेंगे। That's all from my side, ladies and gentlemen. Thank you आप very लोग much. सारों का मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोग आए हैं। और मैं बहुत बहुत आपको मुबारक पेश करती हूँ कि आप लोगों का जो ये नया आगाज़ है ये आप लोगों के लिए मुबारक साबित हो और आपकी ज़िंदगी पहले से और आपकी उम्मीदों से भी बेहतर हो। I really enjoyed being there, and I plan on my next trip also to join us again. I think we all learned through COVID that it's very easy to order food online. So, and you need people to transport from the restaurant to your home. So I think that's another very good business. But at the end, all of these measures will be only successful if after 1 year, 2 years, 5 years, 10 years, these people still have a business and their income. Only then we can really be proud of what we supported and be proud of them that they succeeded. So the real test is still to come, and I hope that we have also the opportunity to, after some years, to have some case studies and really demonstrate that the support we have provided is. Thank Amir Sheikh and his team, of course, for the good cooperation. We
have there, and also Mansoor and his team for all the work you guys are doing there. And looking forward to meet all the returning migrants and the persons we have supported. Thank you. Welcome to you in my program. So what do you say about today activity and how you see these type of activities are very fruitful for the people of Pakistan? Well, this is exactly for the people of Pakistan. This is of humans of Pakistani who came back from abroad and are starting here now a new business, and we support them that they can start their own business as a carpenter, as a plumber, and other trades. Okay, so in last, what do you say being a part of this event, and what is your message for the young people of Pakistan? For all young people, I think it's important to have a future. And a future means that, of course, you have a good life, you have a family, and you have a good job. And I think vocational training is a very good tool to be successful in your future. Returning migrants ज़्यादा है और हम हर जगह जितनी भी डिफरेंट लोकेशंस हैं, स्पेशली पंजाब की और ऑल्सो KPK के बहुत से बेनिफिशरीज हमारे दरमियान आज मौजूद हैं, ट्राइबल एरिया से लेके पाराचनार और जितनी कुरुम एजेंसी, खैबर एजेंसीज के लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं। सो हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था और हम ये समझते हैं कि जब आप लोग यहाँ से वापस जाएंगे और आप लोगों को बताएंगे कि हमने ना सिर्फ यहाँ से ट्रेनिंग हासिल की बल्कि हमें अपना कारोबार स्टार्ट करने के लिए बाकायदा ना सिर्फ तरबियत दी गई बल्कि हमें कारोबार स्टार्ट करने के लिए इक्विपमेंट्स भी प्रोवाइड। सर इस वक्त मौजूद हैं हेड ऑफ द प्रोग्राम्स डॉक्टर मंसूर। उनको फर्स्ट ऑफ ऑल मैं अपने प्रोग्राम में वेलकम करना चाहूँगा। सर क्या कहना चाहेंगे आज की एक्टिविटी के हवाले से? आपका बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारा जो मेन मकसद था रिटर्निंग माइग्रेंट्स को पाकिस्तान में फैसिलिटेट करने का, उसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि हम पाकिस्तान में उनको मुस्तकिल रोज़गार फराहम करें। और मुस्तकिल रोज़गार से मुराद ये है क्योंकि ये लोग जब वापस मुल्क आते हैं तो उनके एक स्किल सेट इनके साथ होता है। जब ये वापस पाकिस्तान आते हैं तो क्योंकि पाकिस्तान की डोमेस्टिक लेबर मार्केट इनको एब्जॉर्ब करने के लिए तैयार नहीं होती, और इसलिए हमारी कोशिश ये थी कि हम उनको ना सिर्फ तरबियती प्रोग्राम में शामिल करें बल्कि उनके साथ साथ उनको टूल किट्स मुहैया करें उनके रिस्पेक्टिव ट्रेड्स के अंदर, ताकि वो अपना कारोबार शुरू करें। ये टूल किट्स हैं, ये इनको देंगे वहाँ अंदर वो 80 से ज़्यादा टूल किट्स हैं, ये इनको दी जाएंगी और ताकि अच्छा उसके अंदर जैसे मेसन हो गया, जैसे ये आपके कारपेंटर हो गए, ठीक है। इसी तरह से अभी हम इनका एक और भी प्रोडक्ट है जो बाइक्स दे रहे हैं, ये ठीक है। दे मे यूज़ इट एज एन बाइकिया के तौर पे उसको यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आज के इस प्रोग्राम को आपने एंजॉय किया होगा और इसी तरह हमें जो है वो अपडेट्स देते रहेगा आपको हमारा ये व्लॉग जो है वो कैसा लगता है। और अगर आपके पास भी किसी इन्फॉर्मेशन हो तो आप हमें बता सकते हैं, हम उसको एक्सक्लूसिवली जो है वो कवर करेंगे और आप तक जो है वो लेकर आएंगे। इसके साथ ही राजा कामरान को दीजिएगा इजाज़त। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।